खांसी बार बार परेशान कर रही है, हर वक्त गले के खराश और बलगम से परेशान रहते हैं, तो अब खांसी को कहिए अलविदा और ले आइए तुलसी विटा सीरप। तुलसी, वसाका, मुलेठी जैसे शक्तिशाली जड़ी बूटियों से निर्मित ये सीरप खांसी को जड़ से दूर करे, गले के खराश को मिटाए और बलगम को जड़ से मिटाने में मदद करे। अब खांसी की चिंता छोड़ो और राहत की सांस लो। ले आइए तुलसी विटा सीरप, आपके नजदीकी मेडिकल स्टोर पर उपलब्ध।